अपन क्या है कि ज़्यादा रिस्क लेंगे नहीं, धीरे धीरे जैसे जैसे आदत हो जाएगी फिर अपन प्रो हो जाएंगे इसके अंदर। अभी देखो पहला बाकी नज़ारा बहुत ही मस्त है। शाम का टाइम हो गया है दोस्तों और ठंडी ठंडी हवा आ रही है। आज बहुत ही गर्मी थी दिन में जब मैं आया था, पर अभी अच्छा मौसम हो चुका है। मैंने अपने हेलमेट का जो वाइजर है वो बिल्कुल बंद कर दिया है और जो ये माइक है वो मैंने अपने वाइजर पे ही लगा दिया। आपको थोड़ा सा हल्का सा दिख रहा होगा यहाँ पे। हेलो दोस्तों, नमस्ते, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होगे। तो आप ये मेरी गाड़ी पे सेटअप देख रहे हो, ये है दोस्तों Insta360 और ये मेरी गाड़ी पे अभी सेट हो रखा है। इसमें आपको मैंने अपने प्रीवियस वीडियो के अंदर बताया था, ये टेलीसिन की मैंने एक बाइक माउंट मंगवाया था और साथ में ये माइक है। आज हम इस माइक के बारे में चर्चा करेंगे। Insta360 के साथ में इस माइक को कैसे यूज़ करते हैं और वो आपको पिछले वीडियो मैंने बताया था और एक बार आप वापस से एक बार देख लीजिए। सेटअप कुछ ऐसा है और आज अपन ना इस माइक की टेस्टिंग करेंगे। हाईवे पे हूँ मैं अभी और बढ़िया सी एकदम लंबी राइड अपनी होने वाली है और इसमें अपन चेक करेंगे कि इसकी क्वालिटी कैसी गाती है। पर ये गलती मेरे से हो गई, मेरे पास में हेलमेट जो है वो ये ओपन फेस वाला है। इसमें भी अपन ट्राई करेंगे कैसा आता है ये, इसकी जो आवाज़ है वो ये कैसे रिकॉर्ड करता है। तो इसको अपन अपनी माइक पे अभी सेट कर देते हैं और चालू करते हैं अपना Insta360। बाकी का वीडियो आप जो देखेंगे, बाकी का जो वीडियो आप देखोगे वो Insta360 से देखोगे और आवाज़ भी इसी से मैं रिकॉर्ड करने वाला हूं। तो चलिए फटाफट से करते हैं इस सेटअप को स्टार्ट। अभी दोस्तों मैंने रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी है और अभी ये जो मेरी गाड़ी चल रही है वो लगभग 20 की स्पीड से अपन टेस्टिंग कर रहे हैं। शुरुआत धीरे धीरे स्पीड से कर रहे हैं और ये जो मैंने माइक है वो अपनी कॉलर पे सेट करके रखा है अभी और धीरे धीरे स्पीड बढ़ाते हैं। अभी कॉलर पे पहले देखते हैं कि ये कैसी आवाज़ रिकॉर्ड करता है, उसके बाद में फिर अलग अलग जगहों पे इसको सेट करके फिर अपन रिकॉर्ड करने की कोशिश करेंगे। अभी जो विंड ब्लास्ट है ना दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा है, सामने वाली हवा चल रही है और मेरी कॉलर पे ये मैं थोड़ा आराम से ही बोल रहा हूँ, ज़्यादा ज़ोर से भी नहीं बोल रहा हूँ और स्पीड अभी मैंने धीरे धीरे 40 की कर दी है। अभी आप देखते जाओ और अपन धीरे धीरे करते हैं इसको सेटअप बढ़िया सा मस्त। सनसेट का टाइम हुआ है और बढ़िया एकदम ठंडा मौसम हो रखा है, पर यही है कि थोड़ी हवा ज़्यादा आ रही है। अभी मैंने इसको कॉलर पे और 50 की स्पीड में कर दिया है गाड़ी को धीरे धीरे। स्पीड है दोस्तों वो 60 की स्पीड है और अच्छी खासी नॉइज आ रही होगी, मुझे पता है। आपको अपने कैमरा से भी इसको कैसे लगाया है मैंने सेट करा है वो भी दिखा देता हूँ। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे हैंडल माउंट पे मैंने इसको सेट करके रखा है और इसमें ये जो कनेक्टर है ना दोस्तों, कनेक्टर के साथ में आपको एक और कनेक्टर लेना पड़ेगा। अपनी अच्छी बात यह है कि जो माउनो का माइक है इसके साथ में ये एक्सटेंड कनेक्टर आ जाता है, तो अपने को ज़्यादा माथापच्ची करने की ज़रूरत पड़ी नहीं। अभी ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है वो इसी से हो रही है दोस्तों, Insta360 से। और अपन अब थोड़ा सा रोकते हैं गाड़ी को और उसके बाद में जो माइक है उसकी प्लेसमेंट थोड़ी अलग जगह पे करते हैं, थोड़ा अपने मुंह के नज़दीक लेके आते हैं फिर देखते हैं। तो अभी मैं गाड़ी रोकता हूँ 1 मिनट के लिए और इसको अपन यहाँ से हटाते हैं। कहाँ गया माइक, दिख नहीं रहा। इसको अपन अभी दोस्तों मैंने ये माइक को मेरे जस्ट मुंह के पास में जो हेलमेट का एक स्ट्रैप है उस पर लगा दिया है और आई होप अब थोड़ी आवाज़ सही आ रही होगी। हालांकि ओपन फेस वाला हेलमेट है ना तो उसकी वजह से थोड़ी सी दिक्कत हो रही होगी, ज़्यादा ही विंड ब्लास्ट आ रही होगी। बाकी तो अभी नहीं रोक सकते भैया, अभी जाने दो। इसमें यार एक चैलेंज रहता है कि आप हाईवे पे ही गाड़ी चला सकते हो। Insta360 को ऐसे रखा है ना मैंने, तो थोड़ा मेरे को रिस्की लग रहा है, डर तो लगता ही भाई साहब। मैंने एक बढ़िया सा हेलमेट भी मंगवाया है दोस्तों और आज क्या है कि वो मैं लेके आ नहीं पाया, पर अपन उसके साथ में भी जल्दी इसको क्या करें, कैसे सेट करें, इसको चिपकाना ही पड़ेगा और कोई सोल्यूशन नहीं है। ठीक है, नहीं तो हट जा रहा है यार, सारा गुड़ गोबर हो रहा है। अब थोड़ा सेट हुआ है ये वापस। अब अपन धीरे धीरे स्टार्ट करते हैं वापस गाड़ी को। और मुझे आइडिया नहीं था कि ये यहाँ से
हट चुका है। अभी मैंने वापस लगाया इसको। अभी अपन धीरे धीरे चल रहे हैं और देखते हैं। आप बताते रहना दोस्तों, अभी मैं तो एडिट करूँगा तब मेरे को मालूम चलेगा, और आप देखते रहना कैसी स्पीड में, कहाँ तक स्पीड में ये विंड नॉइज़ ज़्यादा आती है, कम आती है, या मेरी आवाज़ ज़्यादा आ रही है, कम आ रही है। नॉर्मली बोल रहा हूँ, ज़्यादा तेज़ आवाज़ में भी नहीं बात कर रहा हूँ मैं। अभी तो अपनी जगह पे लगा हुआ है ये माइक, और स्पीड अपन धीरे धीरे बढ़ाते हैं। अभी मैंने 50 की स्पीड कर दी है, क्योंकि अपने पास में 100 सीसी की बाइक है भाई साहब, और अपन इसी से मोटो ब्लॉगिंग करेंगे, सीधी सी बात है। अभी जो मेरी स्पीड है वो दोस्तों 70 की स्पीड में चल रहा हूँ मैं, और 70 की स्पीड से ये अच्छी खासी मेरी आवाज़ शायद आ रही होगी कि नहीं आ रही होगी, वो बाद में पता चलेगा। और विंड नॉइज़ तो ये ज़ोरदार ही कैच कर रहा होगा, क्योंकि ओपन है माइक पूरा, कहीं पे भी हेलमेट के अंदर सेट है नहीं। बाकी नज़ारा बहुत ही मस्त है। शाम का टाइम हो गया है दोस्तों, और ठंडी ठंडी हवा आ रही है। आज बहुत ही गर्मी थी दिन में जब मैं आया था, पर अभी अच्छा मौसम हो चुका है। सनसेट का टाइम भी हो रहा है। माइक लगा हुआ अपनी जगह पे, उस टाइम पता ही नहीं चला मेरे को। बाकी ये हैंडल माउंट है ना दोस्तों, बहुत ही अच्छा लग रहा है। हाँ, थोड़ी सी हाइट भी हो गई है इसका 360 की। अच्छा लग रहा है ये अपनी जगह पे माइक भी। ये जो अपना टेलीसीन वाला जो है ना हैंडल माउंट, बहुत ही अच्छे से प्लेस है, और बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। मैंने अपने एक्स्ट्रा पाइप लगवाई थी, उस पाइप पे मैंने इसको सेट करके रखा है। करते हैं स्पीड को धीरे धीरे, और एक बार मैं कांच बंद कर लेता हूँ दोस्तों, ये जो हेलमेट का है। हालांकि इससे फ़र्क तो कितना पड़ेगा, फिर भी एक बार अपन टेस्ट कर ही लेते हैं। तो अभी मैं कर रहा हूँ इसको बंद, और फिर थोड़ी सी स्पीड वापस से तेज़ करूँगा। ये दोस्तों अभी मैंने अपना हेलमेट बिल्कुल भी, जो हेलमेट का कांच है वो बंद कर दिया है, और अभी मैं वापस से 55 की स्पीड, 55, 56, 59, 60 की स्पीड से चल रहा हूँ अभी नॉर्मली मैं। और रोड बहुत ही कचाकच है दोस्तों, तो उसकी वजह से कि अभी तो इंस्टा 360 में कोई भी जोर नहीं आ रहा है। अपनी जगह पे आराम से प्लेस जाइए। अपन धीरे धीरे चलेंगे, फिर भी रिस्क नहीं लेने का। पहली बार है भाई, पहली बार मैंने अपने गाड़ी पे ये इंस्टा 360 लगाया है, तो अपन क्या है कि ज़्यादा रिस्क लेंगे नहीं। धीरे धीरे जैसे जैसे आदत हो जाएगी, फिर अपन प्रो हो जाएंगे इसके अंदर। अभी देखो पहला एक्सपीरियंस है भाई, और टेस्टिंग भी है मेरी पहली है, आप ये समझ लो। आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देख लो, अच्छी रोड का नाम लेते ही रोड आ गई है ख़राब। यहाँ पे अपनी गाड़ी की स्पीड, ओ माय गॉड, 10 की हो गई है। 10 की करनी भी पड़ेगी, नहीं तो क्या है कि अपने को ना, अभी देखो इस माउंट का कुछ आइडिया है कैसा ये चलेगा कि नहीं चलेगा, या कितना रग्ड है। बाकी अभी कांच मेरा बिल्कुल बंद है, और अभी देखो धीरे धीरे चल रही है, तो धीरे धीरे मैं अच्छी खासी मेरी आवाज़ ये कैच कर रहा होगा, क्योंकि नॉइज़ तो बिल्कुल है नहीं अभी। 10 की स्पीड पे क्या ही नॉइज़ होगी। अगर आप भी दोस्तों अपने इंस्टा 360 से अगर मोटो ब्लॉगिंग करना चाहते हो ना, तो कर सकते हो। और इसको ना अपने बाइक के माउंट पे, अपने हैंडल पे भी आप माउंट कर सकते हो, और साथ में जो अपना अच्छा वाला एक हेलमेट ख़रीद के उस पर भी माउंट कर सकते हो। मैंने हेलमेट ख़रीद रखा है, उसकी अनबॉक्सिंग अभी करी नहीं है। ये वीडियो आएगा उसके बाद में, फिर उसको आपको वो हेलमेट मैं आपको बताऊंगा, और उसके बाद में फिर उस पर ये अपना इंस्टा 360 सेट कर देंगे बाद में। एक बार ये थोड़ी सी रोड अच्छी आ जाए, उसके बाद में फिर अपन आगे इसको यहाँ पे मैं माउंट करूँगा। ये जो वाइज़र है ना हेलमेट का, यहाँ पे एक बार उसको माइक को लगाएंगे, फिर देखते हैं कैसी आवाज़ आती है। मैंने अपने हेलमेट का जो वाइज़र है वो बिल्कुल बंद कर दिया है, और जो ये माइक है वो मैंने अपने वाइज़र पे ही लगा दिया। आपको थोड़ा सा हल्का सा दिख रहा होगा यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या है, ये डायरेक्ट मेरे मुंह के पास में है, तो शायद ये विंड नॉइज़ भी कम कैच कर रहा होगा, और मेरी आवाज़ अच्छे से रिकॉर्ड कर रहा होगा। तो अभी मेरी स्पीड जो है वो, अभी गाँव के अंदर हूँ, थोड़ा सा इसको क्रॉस कर लेते हैं। स्पीड थोड़ी स्लो है, और भाई साहब गाँव के अंदर गायें बहुत ही ज़्यादा है।
लो अब अपन आ गए हैं थोड़ा सा बाहर और धीरे धीरे करते हैं स्पीड को तेज़ और फिर उसके बाद में देखते हैं। अभी 50 की स्पीड से चल रहा हूँ मैं और 50 की स्पीड पे ये हाल है। 60 तक चली गई है स्पीड और अभी आप देख सकते हो मुझे लग रहा है अब अच्छे से ही रिकॉर्ड कर पा रहा होगा। पर यहाँ पे क्या है कि ये माइक थोड़ा सा यार ये सामने रहता है, तो इसको क्या है कि अपना जो वो ओरिजिनल वाला हेलमेट है वहीं पे इसको सेट करेंगे। अभी 70 की स्पीड से चल रहा हूँ मैं दोस्तों। देखिए रोड एकदम खाली है तो स्पीड ज़्यादा है तो कोई दिक्कत नहीं है। और शाम का टाइम है तो नज़ारे भी अद्भुत दिख रहे होंगे आपको। उधर देखिए सनसेट हो रहा है बढ़िया मस्त। तो दोस्तों ये इस माइक की टेस्टिंग का जो आखिरी प्लेसमेंट था वो मैंने कर दिया है। आई होप आपको कुछ समझ में आ गया होगा ये माइक किस किस जगह पे कैसी वॉइस रिकॉर्ड करता है और विंड नॉइज़ को कितना कैंसिल करता है। तो अभी इस वीडियो को अपन यहीं पे विराम देते हैं और अगर ये वीडियो और ये टेस्टिंग आपको अच्छी लगी है दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको आवाज़ कैसी लगी इस माइक की और ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है साथ में Insta360 से वो कैसी लगी। और दोस्तों वीडियो को सब्सक्राइब अपने इस चैनल को सब्सक्राइब इसलिए कर दीजिए क्योंकि अपन है ना पूरा सेटअप करने वाले हैं अपने हेलमेट पे और इसी बाइक से अपन बढ़िया से टूर करेंगे Insta360 के साथ में। तो देखिए बढ़िया मज़ा आने वाला है आपको और मेरे को दोनों को, क्योंकि अपन करेंगे राइड और आपको करवाएंगे बढ़िया सा वर्चुअल एक्सपीरियंस। तो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अभी अपन इसको करते हैं सेटअप पैकअप और चलते हैं अपने घर को।